क्या नाम है मैम आपका? रितु। कहाँ रहती हैं आप? 103। ठीक है। क्या तकलीफ है आपको? आपको बैक पेन है और नेक पेन है। कितने टाइम से है? 1 साल से। तो आइए अलाइनमेंट स्टार्ट करते हैं आपका। तो मैम फर्स्ट टाइम अपन ने अलाइनमेंट किया, कैसा लग रहा है आपको? अच्छा लग रहा है?